घंटी की आवाज आए, जैसा आपने कई बार इसमें आवाज आने लगती है बिजली या ट्रेन के जैसी आवाज या कबूतर के फड़फड़ाने जैसी आवाज, अगर इस तरह की आवाजें आती, इन सबको टिनिटस भी कहा जाए। एक्यूप्रेशर में उपचार संभव है, लेकिन समय ज्यादा लगता है। थेरेपिस्ट को भी धैर्य चाहिए। ये ना समझे कि हमने लगाना शुरू किया है और 4 दिन 6 दिन हो गए हैं, रिजल्ट आए हैं, मैंने अप्लाई किए हैं और लोग ठीक हुए हैं। तो थेरेपिस्ट को भी धैर्य चाहिए और पेशेंट को भी धैर्य चाहिए। वो समस्या जिसका उपचार नहीं है दूसरी यहाँ पर है। मैंने देखा है